अरे गाइस सुबह हो गई। चलो जल्दी से टॉयलेट में जाकर अपना काम कर लेता हूँ। चलो दूसरे काम को निकलता हूँ। अरे ये क्या, बारिश हो रही है। चलो छाता ले लेता हूँ। चलो इन भाई साहब की मदद कर देता हूँ। अबे कहाँ जा रहा है, मैं तो यहीं छूट गया। चलो यार पौधों को हरा भरा बनाने के लिए पानी डाल देता हूँ। अरे यार ये क्या, कचरा तो बहुत हो गया है। चलो इसको फेंक देता हूँ। यार आज तो मैंने बहुत काम कर लिया। अगर आपको नेक्स्ट पार्ट देखना है तो वीडियो को लाइक कर दो। और मैं तो चला सोने।